Hello everyone, today I am going to give you some summary of TP, AP and MP, and further we will be starting the causes of increasing returns, diminishing returns and negative returns. The first stage is increasing returns to a factor. TP increases at increasing rate, MP increases, reaches its maximum, and MPP also increases, reaches its maximum. When we talk about diminishing returns to a factor, it is increasing at decreasing rate, when TP increases at decreasing rate and reaching its maximum. AP is falling and MPP also falls and becomes zero. APP never becomes zero. In negative returns, TPP starts falling but it is always positive. APP continues to fall and MPP becomes negative. So this is the summary in which you can study the relationship as well. Further, we'll be solving some problems like calculate total product and stages of law of variable proportion. Marginal product is given to you. We know that TP is equal to sigma MP. Now, ab aap dekho, pahla 8 plus 12, 20, right? 20 plus 16, 36. 36 plus 12, 48. 48 plus 8, 56. 56 plus 4, 60. 60 plus 0, 60. 60 minus 4, 56. This is how we add MP, summation MP, and we get TP. I hope you understood kaise aaya ye hamara TP. And now we have to read about the stages. Ab aap dekho, first to third units, that means 8, 12 and 16. Yahan tak hume dikh raha hai ki it is increasing, right? After this, you can see that it is decreasing. So here we see that first stage is from first unit to third unit, because here MP is increasing. After this, MP is decreasing. You can look at here, after this MP is decreasing. 12840, ye 0 tak, that means up to which unit? Up to 7 units it is decreasing returns, and then at 8th unit, after 7th unit, it is negative returns. Another problem, now we'll study some true false. When there is diminishing returns to a factor, when there is diminishing returns to a factor, total product always decreases. जब diminishing returns to a factor है, TP हमेशा decrease होगा? No. When there is diminishing returns to a factor, TP increases at diminishing rate. तो it is false, right? Next question. Total product will increase only when marginal product increases. अब आप figure से देखो, figure में हम लोग क्या करते हैं? Marginal product increase होता है, total product increase हो रहा है. Marginal product decrease होता है, total product still increases. कहाँ तक, कब तक increase होगा? जब तक MP zero नहीं हो जाता. तो ये तो गलत हो गया. TP will increase only when MP will increase. No, when MP decreases positively and becomes zero, till then TP increases, right? Total product can increase even marginal product falls. TP increases at diminishing rate, right? Next is increase in total product always indicate that increase in total product always indicated that there are increasing returns to a factor. हमेशा जो हमारा TP increase हो रहा है, क्या हमेशा increasing returns to a factor होगा? No. यहाँ पे increasing returns to a factor, इससे आगे diminishing returns to a factor. So it is not necessary. Increase in total product always indicates that there is increasing returns to a factor, because total product also increases at diminishing rate. ठीक है ना? क्लियर हो गया? इंक्रीज का मतलब क्या है? टोटल प्रोडक्ट ऑलवेज इंडिकेट्स दैट देयर इज इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू अ फैक्टर, एंड बिकॉज की जगह इसको लिख दो एंड टोटल प्रोडक्ट आल्सो इंक्रीजेस एट डिमिनिशिंग रेट, राइट? द नेक्स्ट इज व्हेन देयर इज डिमिनिशिंग रिटर्न्स टू अ फैक्टर, मार्जिनल एंड टोटल प्रोडक्ट ऑलवेज फॉल्स. अब डिमिनिशिंग रिटर्न्स टू अ फैक्टर दूसरी स्टेज हो गई, व्हेन मार्जिनल प्रोडक्ट फॉल्स एंड टीपी इंक्रीजेस एट डिमिनिशिंग रेट. तो यहाँ पे तो टीपी थोड़ी फॉल हो रहा है, खाली एमपी फॉल हो रहा है, तो दिस इज ऑल्सो फॉल्स. टोटल प्रोडक्ट इंक्रीजेज एट डिमिनिशिंग रेट. नेक्स्ट इज टोटल प्रोडक्ट ऑलवेज इंक्रीजेज वेदर देयर इज इंक्रीजिंग रिटर्न्स और डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू अ फैक्टर. चाहे इंक्रीजिंग रिटर्न्स हो, चाहे डिक्रीजिंग रिटर्न्स हो, टीपी हमेशा इंक्रीज होगा. येस, इट इज ट्रू, बिकॉज वेन इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू अ फैक्टर, टीपी इंक्रीजिंग रेट से बढ़ता है अपवर्ड कॉनकेव, और डिमिनिशिंग रिटर्न्स टू अ फैक्टर में भी बढ़ता है डाउनवर्ड कॉनकेव में. इट इज ट्रू,
right? TP always increases at increasing rate and increases at diminishing rate in diminishing stage. Next is, when marginal product is constant, TP also remains constant. When MP is constant, that means we are talking about this stage. When MP rises, becomes constant and then falls. TP increases at increasing rate when MP rises. When MP is constant, TP increases at constant rate. When MP falls, TP increases at diminishing rate. तो जब MP constant है, TP increases at constant rate. देखो MP की shape increase तो उसका increasing rate, constant तो उसका constant rate, diminish तो उसका diminishing rate. जब तक MP zero नहीं होगा, तब तक TP ने increase ही होना है, but उसका rate change होगा according to the shape of the MP. That's why we say that MP is the slope of TP, right? The next is, when TP is maximum, MP is also increasing. No, MP here is zero. जब TP maximum, MP zero है. Now, when marginal product falls, average product also falls? Yes, क्योंकि जब marginal product fall होता है, देखो, अब यहाँ पे दो चीजें हैं. ये हमारा आ गया marginal product. This is our average product, AP. अब यहाँ पे लिखा when marginal product falls, average product also falls. इसका true भी हो सकता है, इसका false भी हो सकता है, but now it depends on your answer. आप इसको लिख सकते हो not always. Not always in the sense, initially when MP falls, AP rises, but after reaching the maximum point of AP, then AP falls when MP falls. ठीक है, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, क्योंकि जब MP पहले ही फॉल होना शुरू हो जाता है, बट AP उस टाइम पे राइज ही हो रहा होता है, क्योंकि AP स्लोली इंक्रीज होता है, राइट? AP जो भी काम करता है स्लो रेट से करता है, MP राइजेज एट अ फास्टर रेट. आई होप नाउ इट इज क्लियर टू यू, राइट? नेक्स्ट इज, व्हेन द क्वांटिटी ऑफ अ वेरिएबल इनपुट इज इंक्रीज फ्रॉम 3 यूनिट्स टू 4 यूनिट्स. क्यों हुआ 3 से 4? टोटल आउटपुट इंक्रीजेस फ्रॉम 70 टू 85 यूनिट्स. ये TP हो गया. Now the marginal product is 15 units. MP क्या होता है? Change. 85 minus 70, 15. Yes, it is true. Right? Now next is, when the quantity of a variable input is increasing from 4 to 6 units, 4 से 6 हुआ, total product increases from 85 to 105. Right? The now marginal product is 15. अब देखो, 105 में से जब 85 minus करेंगे तो कितना हो जाएगा answer? 20. तो ये कह रहे हैं 15 होगा, तो इट इज फॉल्स. अंडरस्टूड एवरीवन? अब देखो इसके अंदर एक चीज और हमें ध्यान में देनी है. यहां पे जो इंक्रीज हुआ है वो 2 से हुआ है, राइट? यहां पे जो इंक्रीज हुआ है वो 20 से हुआ है. तो अब यहां हमारा फॉर्मूला कौन सा लगेगा? डेल्टा टीपी अपॉन डेल्टा क्यू. डेल्टा टीपी इज 20 अपॉन डेल्टा क्यू इज 2, तो ये 10 आएगा, 20 नहीं आएगा, 10. Right, it will be 10. So here MP will be 10, not 15. So this one is false. If MP rises, average product must also rise. Yes, jab MP rise hota hai, AP also rises. Theek hai? Rising marginal product implies that total product increases at increasing rate, and this pulls the average product. Average product bhi increase hota hai. Now here we'll study some causes of increasing returns to a variable factor. Better coordination, efficient utilization of fixed factor, specialization and division of labor. Increasing returns to a variable factor क्यों आता है? अच्छा coordination हो रहा है, बढ़िया हम लोग काम कर रहे हैं, हमारा fixed factor और variable factor बहुत अच्छे से काम कर रहा है, right? तो coordination जब अच्छा होगा fixed factor और variable factor के बीच में, तो हमारा जो output है वो increasing rate से बढ़ता है. Efficient utilization of fixed factor. देखो starting में fixed factor हम कम use करते हैं. Suppose एक land है, एक land में एक person काम कर रहा है, हम under utilize कर रहे हैं. जैसे जैसे हम उसके ऊपर labor लगाते जाएंगे, हम उसका fuller utilization करना शुरू कर देंगे, इसीलिए हमारा जो returns है that comes very good. Increasing returns आते हैं. Specialization and division of labor. जब अकेला बंदा काम करेगा तो वो थक जाएगा. जैसे जैसे नंबर ऑफ लेबर बढ़ती जाएगी तो सब अपने अपने पार्ट में स्पेशलाइज हो जाएंगे, डिवीजन ऑफ लेबर होगा, काम बढ़िया होगा और आउटपुट बहुत अच्छे रेट से बढ़ेगा. सो दीज आर दी रीजंस फॉर द इंक्रीजिंग रिटर्न्स. नाउ सम रीजंस फॉर द डिमिनिशिंग रिटर्न्स. ओवर यूटिलाइजेशन ऑफ फिक्स फैक्टर, इम परफेक्ट फैक्टर सब्सटीट्यूट एबिलिटी,
एंड लैक एंड पुअर कोऑर्डिनेशन। ओवर यूटिलाइजेशन ऑफ एक्स फैक्टर मीन्स हमने अब जो है उसको बहुत अच्छे से उसको ज़्यादा एक्सेस यूटिलाइज करना शुरू करते हैं, जिसकी वजह से हमारा क्या हो जाएगा, ग्रेटर वेयर एंड टीयर ऑफ फिक्स्ड फैक्टर्स। हमने अपने फिक्स्ड फैक्टर को जो है बहुत ज़्यादा एक्सेस में यूटिलाइज करना शुरू कर दिया है, तो हमने वेस्टेज स्टार्ट कर दिया, राइट। इम्परफेक्ट सब्स्टिट्यूट, अब जहाँ पे तो हमें लेबर बढ़ानी है वहाँ पे हम मशीन बढ़ा दें तो भी गलत हो जाएगा, जहाँ मशीन बढ़ानी है वहाँ लेबर बढ़ा दें वो भी गलत हो जाएगा, राइट। तो ये पॉसिबल नहीं है कि हम मशीन की जगह लेबर बढ़ाएं और लेबर की जगह मशीन बढ़ाएं, तो दीज आर नॉट सब्स्टिट्यूट फॉर ईच अदर। तो ये भी हमारा रीज़न है कि हम सब्स्टिट्यूट कर नहीं पा रहे हैं और हमारा जो आउटपुट है वो डिमिनिशिंग रेट से बढ़ रहा है। नेक्स्ट, जब नंबर ऑफ पर्सन्स बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, वर्कर बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, तो एक दूसरे को कहीं ना कहीं वो डिस्ट्रैक्ट करेंगे, उनका पुअर कोऑर्डिनेशन रहेगा और वेस्टेज भी रहेगी और काम भी हमारा कम होगा, आउटपुट फॉल हो जाएगा, राइट। नाउ रिलेशनशिप बिटवीन मार्जिनल प्रोडक्ट एंड टोटल प्रोडक्ट, देखो सम टोटल ऑफ द मीनिंग क्या होता है, टीपीपी क्या है, जितना भी हमारे सम टोटल ऑफ सारी यूनिट्स मिलके, वेरिएबल फैक्टर की सारी यूनिट्स मिलके कितना आउटपुट प्रोड्यूस कर रही है, दैट इज टोटल प्रोडक्ट। और कितना एडिशन आउटपुट हो रहा है टीपी के अंदर, जब एक एडिशनल यूनिट लग रही है वेरिएबल फैक्टर की, दैट इज मार्जिनल प्रोडक्ट। नाउ यू कैन लुक एट द रिलेशनशिप अबाउट दीज, सो लॉन्ग एज एमपी इज इंक्रीजिंग, एमपी इंक्रीज हो रहा है दिस इज द फेज, टीपी इंक्रीज इज एट इंक्रीजिंग रेट। आफ्टर दिस एमपी इज फॉलिंग, टीपी इज इंक्रीजिंग एट डिमिनिशिंग, ये इंक्रीजिंग रेट ये डिमिनिशिंग रेट, राइट। व्हेन एमपी बिकम्स जीरो, देखो यहाँ पे सेवेंथ यूनिट तक यहाँ पे आया, उसके बाद एट्थ यूनिट पे सेम रहा, बराबर रहा, राइट। इट इज मैक्सिमम एंड कॉन्स्टेंट एंड एमपी बिकम जीरो। एंड नेक्स्ट इज व्हेन एमपी इज नेगेटिव टीपी फॉल्स, यही इसका आपस में रिलेशन है। आई होप इट इज क्लियर टू यू नाउ, दिस इज एमपीपी एंड दिस इज टीपीपी। नाउ द रिलेशनशिप बिटवीन मार्जिनल प्रोडक्ट एंड एवरेज प्रोडक्ट, देखो एवरेज प्रोडक्ट क्या होता है, पर यूनिट प्रोडक्शन। मार्जिनल प्रोडक्ट अभी हम लोगों ने देख ही लिया, एडिशन टू द टोटल प्रोडक्ट एंड एडिशनल आउटपुट इज गिवन। नाउ व्हेन एमपीपी राइजेस, एमपीपी इज अबव एपीपी, ठीक है। जब एमपीपी बढ़ रहा है, एमपीपी एपीपी से अबव है, बिकॉज एमपीपी राइजेस एट अ फास्टर रेट, राइट। एपीपी इज मैक्सिमम एंड एपीपी इज इक्वल्स टू एमपी। नाउ यू कैन लुक एट दिस पॉइंट, एट दिस पॉइंट एपी एंड एमपी आर इक्वल, एमपी इज फॉलिंग, नाउ हियर एपी इज मैक्सिमम, आफ्टर दिस एपी विल स्टार्ट फॉल, एमपी इज ऑल्सो फॉलिंग। नाउ व्हेन एमपी इज फॉलिंग, एमपी ऑलवेज वर्क्स एट अ फास्टर रेट, एमपी इज फॉलिंग एट अ फास्टर रेट, तो एमपीपी जो है यहाँ पे लो हो जाएगा, कम हो जाएगा, हियर एपी इज ग्रेटर देन एमपी। एमपी कैन बिकम जीरो एंड नेगेटिव, बट एपी विल नेवर बिकम जीरो और नेगेटिव, एपी ऑलवेज फॉल्स बट इट विल ऑलवेज बी पॉजिटिव। नाउ रिटर्न्स टू अ स्केल इज नॉट इन योर सिलेबस, टिल हियर आई होप इट इज क्लियर टू यू, देन आई विल कंटिन्यूइंग विद सम क्वेश्चंस इन माय नेक्स्ट वीडियो, टिल हियर प्लीज गो थ्रू इट, ओके। आई बी शेयरिंग सम क्वेश्चंस विद यू हियर, राइट डाउन दोज क्वेश्चंस एंड यू कैन राइट द आंसर्स अबाउट इट। You just write these questions. These are some questions which will help you to. These are one mark questions. Meaning क्या है? Total product का, average physical product का, marginal product का, short run, long run क्या होता है? Returns to scale, returns to a factor क्या होता है? Right? And these are further some questions. How does fall in the TP affect marginal product? ये some questions हैं. Write these questions and try to write the answers as well. If you face any problem in any of the question, you can ask me. अब ये law of variable proportion है. This is only one question. This is only one question, but it can come in various manners. That's why अलग अलग तरीका लिखा हुआ है. Law of variable proportion आ सकता है, या फिर आ सकता है explain the effect of on output when only one input is increased and all others are kept. Output पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, ये भी same question है. Explain the law of variable proportion in terms of TP या in terms of MP. तो ये भी आ सकता है, राइट। सो दीज आर द सम क्वेश्चंस, यू हैव टू आंसर दीज क्वेश्चंस, गो थ्रू इट, एंड इफ यू फेस एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी एनी टाइम। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू ऑल।